इस वीडियो के कमेंट सुनकर मजा ना आए तो कमेंट में गाली देकर चले जाना, अगर मजा आ जाए तो लाइक ठोक के जाना। El problema no es cuando entra, sino cuando sale. तो चलिए शुरू करते हैं। बाप चलाए सैलून, बेटी दिखाए बैलून। शक्ल सूरत संस्कारों वाली, हरकतें रंडियों वाली। पपीते भी इतने बड़े नहीं होते जितने इसके बड़े हैं। संस्कारों में काफी तीव्र गति से प्रगति हो रही है। सही बात।